नमस्कार साथियों। आज हम एक और एसी पे काम करने आए हैं जो एक फ्रेडिश कंपनी का ये रिमोट है। बट रिमोट तो हमारा हॉनीवेल कंपनी का है, लेकिन ये फ्रेडिश कंपनी में लगा हुआ जो पैकेज एसी है, ठीक है। और इसमें हमको शिकायत ये मिली है कि फ़ैन और कूलिंग मोड में सेट करने के बाद भी प्रॉपर कूलिंग नहीं कर रहा है। तो आप इसका देख सकते हैं 69 इसकी सेटिंग टेम्परेचर है। यहाँ पे ऑलरेडी कूलिंग में सेट किया हुआ। इनसाइड यहाँ पे 95 ये फ़ारेनहाइट में टेम्परेचर शो कर रहा है। 69 का मतलब होता है कि ये 20 साढ़े 20 के आसपास यानी 20 सेंटीग्रेड के आसपास इसका सेटिंग टेम्परेचर है। 95 का मतलब होता है कि 35 यानी 35 के आसपास इसका सेंटीग्रेड टेम्परेचर रूम का है, यानी काफ़ी हीटिंग है। यहाँ कूलिंग मोड में शो कर रहा है, यहाँ फैन ऑन है। फैन का हम एयर फ्लो फील कर सकते हैं। और कूलिंग के साथ साथ एक और इसमें इशू है कि अपर फ्लोर पे, क्योंकि इसमें ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर है, तो अपर फ्लोर पे साउंड का इशू है। तो अभी हम चल रहे हैं आउटडोर पे चेक करने के लिए कि वो साउंड क्या कंप्रेसर का है। आई होप गैस ना होने की वजह से कंप्रेसर खाली बिना गैस पे चल रहा है, जिसके वजह से कंप्रेसर के अंदर से काफ़ी साउंड आ रहा है, ठीक है। तो चलिए अभी हम आउटडोर पे चेक करते हैं कि आउटडोर पे क्या क्या रीज़न है। तो अभी देखिए साथियों, मैं छत पे आ चुका हूँ और छत पे आने के बाद हमको देखने को ये मिला कि इसका दोनों कंडेंसर फैन रनिंग में है। कंडेंसर फैन चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। और कंप्रेसर भी चल रहा है, साउंड से मैं फील कर सकता हूँ इसका, ठीक है। बट कूलिंग नहीं कर रहा है। तो मुझे डाउट है कि कहीं ना कहीं से लीकेज है। और उस लीकेज को सॉल्व करने के लिए हम ये जो बैक साइड का जो कंप्रेसर सेक्शन का है, जो हमारा कवर है, इसको खोलेंगे। और ये कंट्रोल साइड के पास हमारा यहाँ पे कंट्रोल वायर मतलब कंट्रोल हमारा वायरिंग है। और उसके नीचे हमारा थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वाल है, कूलिंग कॉइल है। तो हम सब उन सब चीज़ को खोल के वहाँ पे चेक करेंगे कहीं वहाँ से लीकेज विकेज तो नहीं है, ठीक है। और दूसरा, हम इस साइड भी आएंगे। जब हम इस साइड आएंगे तो इधर हमारा बेल्ट लगा हुआ है। ये मोटर सेक्शन है, ब्लोअर सेक्शन है हमारा। तो इस कवर को भी खोलेंगे ताकि हम इधर भी चेक कर सके आसानी से, ठीक है। तो चलिए पहले हम कवर खोल लेते हैं, और कवर खोलने से पहले हम इसका सप्लाई ऑफ कर देंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ से हम इसका सप्लाई को धीरे से ऑफ कर देते हैं। हमने इसको यहाँ से बंद कर दिया। चलिए हम मशीन को खोल के चेक करते हैं। अभी देखिए साथियों, मैं इसका कवर खोल दिया हूँ बैक साइड का, ठीक है। और ये हमारा कंप्रेसर है, इसमें एक ही कंप्रेसर लगा हुआ। और लीकेज का एक पॉइंट आप देख सकते हैं पहले ही। ये जो लो साइड है, जहाँ से हम लोग लो प्रेशर चेक करते हैं, इस मुझे डाउट है कि इसके फ्लेयर नट से लीकेज है, क्योंकि यहाँ पे ये पूरा भाग यहाँ से लेके यहाँ तक तेल तेल आया हुआ है। दूसरा, इसका लो प्रेशर स्विच यहाँ पे लगा हुआ है, तो यह पूरा ड्राई है, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पे। नीचे हम आते हैं तो यहाँ पे हाई प्रेशर स्विच लगा हुआ, 360 से 450 के आसपास लिखा हुआ। तो इसमें दो लगा हुआ, जबकि एक डेड है, मतलब ये ख़राब है, तो यहाँ पे किसी ने लगाया है। तो यहाँ पे सब कुछ ड्राई है। कंडेंसर कॉइल में हम और चेक करना चाहेंगे तो इस साइड तो सब कुछ ड्राई दिख रहा है मेरे को। यहाँ से लेकर नीचे तक हम देख सकते हैं। इसमें कंप्रेसर एक है, दो कंडेंसर कॉइल है, एक इस साइड में लगा हुआ और एक इस साइड में लगा हुआ। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं, यहाँ पे भी ये सब ड्राई दिख रहा है। नीचे से लेकर ऊपर से लेकर नीचे तक सब कुछ ड्राई है, ठीक है। तो मैं श्योर हूँ कि कॉइल से कहीं से और लीकेज नहीं है। और देखिए ये कंडेंसर कॉइल किस तरीके से जुड़ा हुआ है। देखिए ये डिस्चार्ज है, यहाँ से आउट हो रहा है। ये जब गैस आउट होगा यहाँ से, तो वहाँ से जा रहा है ऊपर, ऊपर लगा हुआ टी से आधा गैस इस कॉइल में जा रहा है, आधा गैस इस कॉइल में। इसके कॉइल में जो गैस जा रहा है वो नीचे वाला कॉइल से, नीचे वाला पाइपलाइन से आउट हो रहा है। और इस कॉइल में जो गैस जा रहा है वो नीचे वाला पाइप से यहाँ से आउट हो रहा है। और आउट होकर यहाँ से फिर टी के माध्यम से यहाँ पे लिक्विड ड्रायर में इन हो रहा है, और लिक्विड ड्रायर से सीधा हमारा इवोपरेटर में जा रहा है। तो इस तरीके से इसका कंडेंसर कॉइल कनेक्ट है। और लीकेज का जो है यहाँ से ही मुझे डाउट है, तो फिर भी मैं थोड़ा सा फिर ला के चेक करूँगा, और भी थोड़ा सा चेक कर लेता हूँ। और ये है हमारा कंट्रोल साइड, जहाँ पे हम देखने का प्रयास करेंगे। ये इवोपरेटर सेक्शन है, जहाँ पे मुझे सब कुछ ड्राई लग रहा है, क्योंकि मैं अभी चेक किया। तो ये थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वाल है और ये इवोपरेटर है। यहाँ पे कैपिलरी सब कुछ ड्राई है, अंदर भी मैंने चेक कर लिया,
अंदर सब कुछ ड्राई है, ठीक है। और चलिए तो दूसरे साइड से हम चेक कर लेते हैं इसको। इसके ऊपर कंट्रोल पैनल है हमारा यहाँ पे। अभी यहाँ से हम दूसरे साइड आएंगे तो ये हमारा कंप्रेसर का बैक साइड हो गया। और ये जो है हमारा हिस्सा ब्लोअर सेक्शन का है, जहाँ पे ब्लोअर मोटर, ब्लोअर और बेल्ट लगा हुआ है। तो यहाँ पे भी हमने चेक किया तो ये जो कैपिलरी का जो रो बार है कॉयल का, ये भी लगभग सब कुछ ड्राई दिख रहा है। इसमें कुछ भी तेल जैसा नहीं दिख रहा है। ये भले तेल जैसा दिख रहा है लेकिन ये सब कुछ ड्राई है, इसमें कोई कुछ नहीं है। ऐसा उल्टा देखेंगे, सॉरी, सब कुछ ड्राई है। तो चलिए मैं क्या करूँगा, थोड़ा सा यहाँ पे फेरी मार के चेक करता हूँ जहाँ कंप्रेसर का जो सक्शन लाइन पे है, चार्जिंग लाइन पे हमारा जो लीकेज का इशू है, थोड़ा सा यहाँ फेरी मार के चेक करते हैं कि सच में यहाँ लीकेज इस पॉइंट से है, वाल से है या कहाँ से है, ठीक है। अभी देखिए साथियों, मैं जहाँ से लीकेज का डाउट था वहाँ से इंसुलेशन निकाल दिया हूँ। लीकेज का डाउट हमको यहाँ से है, बट मैं इधर भी चेक करूँगा क्योंकि ये तेल वाला लाइन थोड़ा सा यहाँ से थोड़ा सा तेल, ये यहाँ पे जॉइंट है, एल्बो लगा हुआ है, यहाँ पे कपलिंग लगी हुई है, यहाँ पे भी लगा हुआ है। नीचे ड्राई है बट यहाँ पे मैं चेक करूँगा। और इसको भी इधर से निकाल दिया कि कहीं डाउट तो ऐसा नहीं है ना कि यहाँ से लीक कर रहा हो और ये तेल यहाँ से निकल रहा हो इस क्या नाम है इंसुलेशन के अंदर से। तो यहाँ तक ड्राई है और जो लीकेज है सिर्फ यहीं तक हमको दिख रहा है, ठीक है। तो चलिए हम थोड़ा सा पहले इसको हम हालांकि थोड़ा सा क्लीन कर लेते हैं और ये थोड़ा एरिया क्लीन कर लेते हैं। और फाइनली आप लीकेज देखेंगे कि लीकेज कहाँ से है। मैं कपड़े से क्लीन करने के बाद थोड़ा सा फेरी डाला और इन सब चीज़ पे चेक किया, जॉइंट पे, जॉइंट से कहीं लीकेज नहीं है। और ये जो बबल्स देख रहे हैं ये कहाँ से निकल रहा है, जहाँ से हम लो प्रेशर का यानी सिस्टम में लो प्रेशर चेक करते हैं उसके पिन वाल से, यानी पिन वाल इसका मुझे लग रहा है कि अंदर से ख़राब है। तो मैं एक चीज़ और करूँगा, इसको मैं कोशिश करूँगा थोड़ा सा हमारे पास चार्जिंग वाला होता है उसको उस पिन से लेकर थोड़ा सा टाइट कर दूँ। अगर टाइट होने के बाद अगर ठीक हो जाता है तो फिर इसी पे गैस को इंक्रीज कर दूंगा, अगर नहीं होता है तो फिर गैस निकाल के इसको पिन वाल हमको चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए फिर एक बार टाइट करके चेक करते हैं। अभी देखिए हमारे पास ऐसा वाला पिन आता है जहाँ एक तरफ हमको ये पिन टाइट करने वाला एक डेड कैप आता है और ये पूरा एसएस लाइन होता है, क्वार्टर का साइज होता है। तो मैं इसी से हालांकि थोड़ा सा इसका ये जो झाग है निकाल दूंगा और फिर इसको मैं दबा के ऐसे और कोशिश करूँगा थोड़ा सा टाइट करने के लिए, ठीक है। चलिए इसको मैं थोड़ा सा टाइट किया और थोड़ा टाइट कर, चलिए मैं टाइट कर दिया। और टाइट करने के बाद फिर से थोड़ा सा फेरी डालूंगा और देख सकते हैं अब ये लीकेज हल्का सा है, देख सकते हैं। तो थोड़ा सा और टाइट करूँगा, ठीक है। तो चलिए इस फेरी को हम बाहर निकाल लेते हैं प्रेस करके, ओके। फिर दोबारा हम इसी पिन वाल से टाइट करेंगे, फिर इसको हम ऐसे लगाएंगे हल्का सा, कहीं कहीं जहाँ फंस जाएगा फिर वहाँ दबा के हम, चलिए हमने दोबारा टाइट कर दिया। फिर चेक करते हैं, अब हमारा लीकेज ना के बराबर है, नहीं है, श्योर। अब मैं क्या करूँगा, ये लीक थोड़ा सा फिर निकाल के, ये पानी निकाल के, ठीक है। तो मैं श्योर हूँ कि अब यहाँ से कोई लीकेज नहीं है। चलो, यानी जो लीकेज था उसी को हमने टाइट कर दिया, अब लीकेज नहीं होगा। अब गैस इसमें कम है तो मशीन को चारों तरफ से पैक करके गेज लगा के गैस लगा के और रीड करूँगा कितना गैस कम है, उसके बाद 50 या 55 के आसपास में इंक्रीज कर दूँगा, ठीक है। तो इसमें सिर्फ इतना ही काम मुझे मिला जो बहुत ईजी है, आसान है। तो चलिए अभी गैस चार्जिंग का प्रोसेस में चलता है, ठीक है। अभी देखिए साथियों, ये जो कंट्रोल बोर्ड का हमारा जो कवर था हमने उसको पूरा टाइट कर दिया, फुल पैक हो गया हमारा वो। अभी कंडेंसर की तरफ हम आ रहे हैं जिधर हमारा कंप्रेसर लगा हुआ। जो इंसुलेशन मैं निकाला था उसको फुली मैं टेप मार के फिक्स कर दिया और लीकेज सॉल्व करने के बाद मैंने एक चार्जिंग लाइन लगा दिया लो साइड में। और ये लाइन हमारा नीचे से आ रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे। और ये यहाँ से बाहर निकल के हमारा गेज के लो साइड में गया हुआ, हाई साइड में नहीं गया, देख सकते हैं यहाँ पे लो साइड में गया, क्योंकि ये हमारे पास ये बड़ा वाला चार्जिंग लाइन था इसलिए हमने इसको लो साइड में लगा दिया। गैस का सिलेंडर ओपन है हमारा, गैस हमारा येलो लाइन तक मतलब वहाँ तक पहुँच चुका है। जब मशीन चार्ज होगा तो हम ये लो साइड का गैस खोलेंगे और इसको 50 के आसपास मैं इंक्रीज़ करूँगा। और दूसरा चीज़ देखिए आप, इसका जो ब्लोअर है
ब्लोअर सेक्शन की तरफ आएंगे तो बेल्ट थोड़ा सा पहले लूज था, जब बेल्ट को मैं ऐसे दबा रहे थे तो थोड़ा सा लूज दिख रहा था, तो मैंने क्या किया, इसको थोड़ा सा टाइट कर दिया। और देखिए इस मशीन में बेल्ट को एडजस्ट करने का क्या एक तरीका है, नीचे जब देखेंगे यहाँ पे, जब नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको नट मिलेगा जो मोटर के बेस में लगा होगा। नीचे वाला नट को हम लूज करेंगे तो नीचे आएगा, और ये जो रॉड है ना, इसको जब हम क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो ये रॉड ऊपर जाएगा। ऊपर जाने का मतलब क्या है कि मोटर को दूर करेगा, दूर करेगा तो क्या है, ये बेल्ट, ये मोटर है, बेल्ट से दूर होगा तो फिर ये बेल्ट हमारा टाइट हो जाएगा। उसके बाद हम इसको नीचे नीचे टाइट कर देंगे और फिर इसको ऊपर टाइट कर देंगे जितना हमको चाहिए। तो अभी बेल्ट हमारा ठीक है। तो बेल्ट टाइट होने से एक फ़ायदा है कि जो एयर फ्लो है कूलिंग का वो थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो अभी चलिए इसको मशीन को पैक करके मशीन को स्टार्ट करते हैं, फिर गैस चार्जिंग चेक करते हैं। अभी देखिए मशीन हमारा पूरे तरीके से पैक हो चुका है और इसको मैंने चारों तरफ से पैक कर दिया, ठीक है, कंट्रोल साइड से भी और एक कंडेंसर साइड से भी हमने अच्छे से पैक कर दिया। उधर जो हमारा ब्लोअर सेक्शन था उधर से भी हमने अच्छे से पैक कर दिया। अब हम चल रहे हैं मशीन को स्टार्ट करने के लिए। मशीन स्टार्ट करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे एम्पियर में लगाया हूँ फेस लाइन में, ठीक है। तो स्टार्टिंग टाइम में देखेंगे कि एम्पियर कितना इसका शो कर रहा है, तो मैं इधर से देखूँगा। चलिए और इसका एम्पियर चेक कर सकते हैं, 37.5 के आसपास दिखा रहा है। प्रेशर देखिए आप, प्रेशर इसका 90 बता रहा है इसका प्रेशर, बट थोड़ा मैं वेट करूँगा, धीरे धीरे डिक्रीज होगा। देखिए धीरे धीरे डिक्रीज हो रहा है, इसमें चेक करेंगे इस वाला लाइन में, ठीक है। अभी देखिए साथियों मशीन हमारा ठीक चल रहा है। सिलेंडर को मैंने ऊपर रख के थोड़ा सा गैस इंक्रीज़ किया। प्रेशर इसका 70 है और मैं प्रेशर अभी ज़्यादा नहीं डाल रहा हूँ इसलिए क्योंकि ये पूरा बिल्डिंग हीटिंग में है, तो थोड़ा सा प्रेशर अप डाउन होगा। तो मैं इतना पे ही थोड़ा सा चालू करके छोड़ दे रहा हूँ। और एम्पियर हमारा 35 है, एम्पियर कोई खास ज़्यादा नहीं है, ज़्यादा कम भी नहीं है। तो इस हिसाब से मैं अभी गैस ज़्यादा इंक्रीज़ नहीं कर रहा हूँ, मशीन को थोड़ा सा ऐसे छोड़ दे रहा हूँ, ठीक है। और फिर मैं चेक करता हूँ कि कूलिंग के क्या इसका रिजल्ट है, ठीक है। तो चलिए आई होप मशीन मेरा ख्याल से ठीक चलेगा। जो लीकेज का इश्यू था वो थोड़ा सा कम हो गया और साउंड अभी नहीं है, साउंड थोड़ा सा कम है क्योंकि गैस थोड़ा सा इंक्रीज करने के बाद थोड़ा सा साउंड कम हुआ है। और प्रेशर अभी भी मुझे थोड़ा सा हाई लग रहा है, 70 के आसपास दिखा रहा है। तो मैं थोड़ा सा वेट करूँगा आधे घंटे 1 घंटे के आसपास कि थोड़ा सा ड्रॉप हो, ठीक है। तो अभी देखिए साथियों मशीन हमारा फाइनल पोजीशन में है। हालांकि इसमें हुआ क्या था देखिए, मैं बताने का प्रयास करूँगा। कंप्रेसर साउंड कर रहा था और गैस थोड़ा सा लेस हो गया था। गैस कम होने के बावजूद भी इसमें सक्शन साइड में 70 PSI बता रहा था, ठीक है। और हाई साइड में तो मैं नहीं चेक किया, 70 के आसपास बता रहा था सक्शन साइड में। और एम्पियर कितना बता रहा था देख सकते हैं यहाँ पे भी कितना बता रहा है, अभी 30.4 30 के आसपास बता रहा था। और पहले आपका 35 और 36 के आसपास बता रहा था, 35 और 36 के आसपास बता रहा था। थोड़ा सा प्रेशर इसमें ज़्यादा था, दिखा रहा था ज़्यादा, एम्पियर भी ज़्यादा था। कंप्रेसर आवाज़ कर रहा था, कूलिंग कम कर रहा था। एक होता है कि गैस ज़्यादा है तो भी कूलिंग कर रहा है बट कंप्रेसर ओवर हीटिंग में जाता है, लेकिन इसमें तो प्रेशर शो कर रहा था ज़्यादा, एम्पियर शो कर रहा था ज़्यादा और कूलिंग क्या हो रहा था, लेस हो रहा था। और अभी मशीन हमारा बिल्कुल ठीक चल रहा है, दोनों कंडेंसर में प्रॉपर तरीके से चल रहा है, देख सकते हैं यहाँ पर। और मैं हाई साइड भी लगाया हूँ गेज को, लो साइड भी लगाया हूँ। हाई साइड में रेड वाला है, लो साइड में ब्लू वाला है। ब्लू वाला नहीं देख सकते हैं 50 के आसपास है, यानी 50 के आसपास बता रहा है, इसमें यह 50 के आसपास है। हाई साइड में कितना है, 290 के आसपास बता रहा है, ठीक है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो गैस का सर्कुलेशन बिल्कुल ठीक ठाक चल रहा है। 50 पे हमारा 290, ठीक है, 290 280 के आसपास, ठीक है। तो प्रेशर में कोई ज़्यादा अनबैलेंसिंग नहीं है, तो मैं समझ सकता हूँ कि गैस का सर्कुलेशन अभी ठीक ठाक है। और एम्पियर भी आप देख सकते हैं फिर से, इसका एम्पियर लगभग 30.4 है, यानी 30 एम्पियर मतलब 30 एम्पियर के आसपास है, ठीक है। तो इस हिसाब से हमारा एम्पियर और प्रेशर का सर्कुलेशन ठीक है। और नीचे में कूलिंग चेक किया, कूलिंग भी ठीक ठाक है। इसमें मैं किया क्या था देखिए, जो गैस बच गया था उसको पूरा निकाल दिया। पूरा निकालने के बाद आधे घंटे से ऊपर वैक्यूम किया
और वैक्यूम मशीन हमारे यहाँ पे देखिए, ये वैक्यूम मशीन है। मैं आधे घंटे के आसपास वैक्यूम किया। वैक्यूम करने के बाद फिर मैंने नया गैस डाला R22, ठीक है। और गैस को कैसे डाला, लिक्विड फॉर्म में 150 के आसपास डाल दिया। उसके बाद में धीरे धीरे गैस को इंक्रीज किया। तो 40% हमारा रनिंग टाइम में चल रहा था, उसको 50 कर दिया। तो 50 पे 380 90 हाई प्रेशर बता रहा, और हाई हमारा एम्पियर 30 के आसपास बता रहा, ठीक है। तो इस हिसाब से हमारा मशीन ठीक चल रहा। तो अभी मैं क्या करूँगा, गेज को निकालूंगा। गेज निकालने से पहले मैं मशीन को बंद करूँगा, ठीक है। मशीन बंद करके फिर गेज निकालेंगे। तो चलिए पहले मशीन को बंद कर लेते हैं, और फिर थोड़ा सा अंदर कुछ मैं मॉडिफाई किया हूँ उसको शो कर देता हूँ साथियों। इसमें मैं थोड़ा सा मॉडिफाई क्या किया है वो दिखाने का प्रयास करूँगा। ये कंप्रेसर है। कंप्रेसर का जो डिस्चार्ज लाइन है, जिसमें अभी चार्जिंग लाइन लगाया हूँ, वहाँ पे हमारा हाई प्रेशर स्विच लगा हुआ था। और उसके आगे एक और एसएस लाइन है, जहाँ पे हमारा पुराना वाला हाई प्रेशर स्विच लगा था। तो जो हाई प्रेशर स्विच है उसको मैं दिखाने का प्रयास करूँगा थोड़ा सा। जो पुराना वाला हमारा प्रेशर स्विच था वो ये वाला है। और ये देख सकते हैं, इसके अंदर अंदर सीधे होल है, ठीक है। नए वाले स्विच में क्या है, इसके अंदर थोड़ा सा एक पिन देता है, ठीक है। वो जब हम इसके ऊपर जब टाइट करते हैं एसएस लाइन के ऊपर, यहाँ पे नीचे पाइप लाइन में, तो वो पिन जो है इसके पिन वाल को प्रेस करता है, जिससे गैस ऊपर जाता है। और फिर हम यहाँ से प्रेशर के हिसाब से हमारा ये स्विच काम करता है। लेकिन इसमें सिर्फ होल दिया हुआ है, इसमें पिन कोई नहीं दिया है, इसलिए। और ये लगा था यहाँ पे इस लाइन पे, तो यहाँ पे लगा था, तो जाहिर सी बात है कि हम वहाँ पे कोई दूसरा चार्जिंग पिन नहीं लगा सकते जो छोटा सा पुश करने वाला होता है। हम तो मैं क्या किया, जो एसएस लाइन होता है हमारा क्वार्टर का, जो हम लोग मार्केट से लेके आते हैं, एक तरफ हमारा थ्रेड होता है, एक तरफ हमारा सीधा कॉपर पाइप होता है। वहाँ पे हमने क्वार्टर का फ्लेयर नट डाल के फ्लेयर बना के उस पर टाइट कर दिया। जब टाइट कर दिया तो ये सीधे हमारा यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा एक पाइप बन जाता है, ठीक है। और यहाँ पे हम उस पिन वाल को लगा दिए, ठीक है। और जब यहाँ पिन वाल, जब चार्जिंग पिन लगेगा तो समझ जाइए कि यहाँ पे हम ये वाला जो नया वाला प्रेशर स्विच है उसको आसानी से हम इंस्टॉल कर सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा मॉडिफाई यहाँ पे किया, और यहाँ पे पहले ये वाला स्विच लगा था, तो इसको निकाल के मैं यहाँ पे कर दिया, और यहाँ से हम हाई प्रेशर को रीड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा मैं मॉडिफाई किया, और मशीन हमारा बिल्कुल ठीक चल रहा है। एम्पियर भी ठीक है, प्रेशर भी ठीक है। आई होप मशीन बिल्कुल ठीक चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। साउंड भी जो है पहले से बहुत नॉर्मल है, कोई खास ज़्यादा साउंड नहीं है, ठीक है। पहले ऐसा कर रहा था, ठीक है। और ये छत के ऊपर है तो थोड़ा डिस्टर्ब हो रहा था नीचे, ठीक है। तो अभी मेरे ख्याल से मशीन सही चल रहा है, अभी कोई दिक्कत नहीं है। अब चल रहे मशीन को पैक करके मशीन को चालू कर देंगे। पैक करने से पहले मैं थोड़ा सा ये चार्जिंग लाइन दोनों निकाल दूंगा, यहाँ से भी निकाल देंगे। चलिए, हमारा लो साइड का निकाल दिए, और अब ये हाई साइड का निकालेंगे। हालांकि ये पाइप काफ़ी गर्म था, तो इसलिए मैं तुरंत नहीं निकाला, थोड़ा सा वेट किया, और अभी भी थोड़ा सा हीट है। चलिए, काफ़ी प्रेशर से निकला। तो अभी हमने दोनों लाइन को निकाल दिया हूँ, और मैं थोड़ा सा फेरी डाल के चेक कर लूँगा कि कोई लीकेज तो नहीं है। अभी देखिए, चार्जिंग लाइन में निकाल दिया। मशीन को बंद करके ही मैं चार्जिंग लाइन निकाला, और यहाँ पे डेड टेप लगाने से पहले मैं थोड़ा सा टेफ्लॉन टेप 2 राउंड मार दिया, हाई साइड में भी मार दिया, ठीक है। तो चलिए, इसको हम अच्छे से यहाँ पर टाइट कर देंगे। और ये सक्शन साइड में हम इसको अच्छे से टाइट कर देंगे। अब इसको मैं थोड़ा सा एडजस्टेबल से अच्छे से टाइट कर दूंगा ताकि लीकेज ना हो। हालांकि लीकेज यहीं से था। चलिए, मैं अपने तरफ से श्योर हूँ कि वहाँ से अब लीकेज नहीं करेगा। हालांकि मैं चार्जिंग लाइन निकालने के बाद भी थोड़ा सा फेर लगा के चेक किया, लीकेज नहीं था। चलिए, मशीन हमने फाइनल कर दिया।
अब हम क्या करेंगे, सामान हटा के यहाँ से कवर लगा देंगे, लगा के इसको मैं फिर से चालू कर दूँगा। ठीक है, मशीन हमारा फाइनल हो चुका है, मशीन को मैं अच्छे से पैक कर दिया हूँ। तो अभी चल रहे हैं, मशीन को हम एक बार फिर से स्टार्ट करके एम्पियर रीड कर लेंगे। एम्पियर मीटर हमारे यहाँ पर लगा हुआ है। तो चलिए ब्रेकर को ऑन करते हैं, ब्रेकर ऑन करते ही हमारा मशीन चल जाएगा। और हमारा दोनों कंडेंसर फैन चालू हो गया और एम्पियर भी हमारा ठीक ले रहा है, 30.54 के आसपास ले रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। सो आई होप मशीन बिल्कुल सही चलेगा। तो अभी हमारा काम ख़त्म हो गया। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप आई होप बहुत कुछ सीखने को मिला होगा इस वीडियो के माध्यम से, कि अगर लीकेज हो तब भी हाई प्रेशर थोड़ा सा सक्शन साइड में शो करे तो क्या करेंगे, या जो माइनर लीकेज होता है उसको कैसे सॉल्व करते हैं, खास करके जब पिन वाल्व से। ठीक है, थैंक यू वेरी मच।